तो स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल स्टडी फॉर सक्सेस में। दोस्तों आज 29 जनवरी फर्स्ट शिफ्ट के जितने भी क्वेश्चन आने थे सारे मेरे पास आ गए हैं। दोस्तों बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। और पहले दोस्तों सबसे पहले अगर दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। पहला प्रश्न दोस्तों आपका, धर्म सभा के संस्थापक कौन है? तो दोस्तों ये आपका राधाकांत देव जी जो है धर्म सभा के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका, ब्रेड को फुलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, किसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों? तो आपका ईस्ट का यानी खमीर का इस्तेमाल किया जाता है ब्रेड को फुलाने के लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका, ईवीएम इसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग सबसे पहले किस राज्य में हुआ? तो दोस्तों आपका केरल राज्य में सबसे पहले हो गया। ये आंसर सही हो जाए दोस्तों। अगला है दोस्तों आपका प्रश्न, अम्ल वर्षा में कौन सा एसिड शामिल नहीं है? तो दोस्तों आपका कार्बन डाइऑक्साइड जो है अम्ल वर्षा में शामिल नहीं है दोस्तों। ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, संयुक्त राष्ट्र संघ को नोबेल पुरस्कार कब मिला? दोस्तों इसको मिला 2001 में संयुक्त राष्ट्र संघ को नोबेल पुरस्कार मिला। ठीक है दोस्तों। चलते हैं दोस्तों अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न दोस्तों, मॉब लिंचिंग में सबसे पहले कानून किस राज्य में बना? जो मॉब लिंचिंग का जो था आपका वो राजस्थान में बना था। किस में दोस्तों? राजस्थान सही हो जाए दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका, अनुच्छेद 35A कब लागू हुआ था? तो दोस्तों आपका 1954 ईस्वी में लागू हुआ था। कौन सा दोस्तों? अनुच्छेद 35A। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, गौर नृत्य किस राज्य से संबंधित है? दोस्तों ये आपका इसका आंसर है आपका दोस्तों छत्तीसगढ़ राज्य से गौर नृत्य जो नृत्य है संबंधित है। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, चंद्रयान फर्स्ट के लॉन्च होने के समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे दोस्तों? माधवन नायर जो कि 22 अक्टूबर 2008 से तक थे। तो दोस्तों अगला प्रश्न दोस्तों आपका, अगला है दोस्तों, काली पानी की सजा दी जाती है, कहाँ दी जाती है दोस्तों? तो अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह में काली पानी की सजा दी जाती है। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, ज्ञानपीठ पुरस्कार पर किसका चित्र अंकित है? जो आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार है उस पर किसका चित्र अंकित है दोस्तों आपका? तो ये आपका सरस्वती माता का चित्र अंकित है। और शुरुआत जो इसकी हुई थी दोस्तों 1965 से। कब से दोस्तों? 1965 से। चलते दोस्तों अगला प्रश्न पर। अगला प्रश्न दोस्तों, स्वदेशी आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो ये दोस्तों आपका 1905 में। किसके समय दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया? तो लॉर्ड कर्जन के समय पूछा गया। अगर पूछा जाए एग्जाम में तो याद कर लीजिए दोस्तों इसको भी। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, बारी दाव किन नदियों के बीच मिलता है? जो बारी दाव जो है दोस्तों ये रवि व ब्यास नदियों के बीच मिलता है। सही हो जाए दोस्तों इसका आंसर। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, रथु भरोसा स्कीम 2020 में कहाँ के किसानों के लिए किया गया? तो दोस्तों ये आपका आंध्र प्रदेश के किसानों के लिए ये रथु भरोसा स्कीम 2020 में लागू किया गया। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, हॉट मेल कब बना? दोस्तों ये हॉट मेल जो आपका कब बना था दोस्तों? तो 1956 में। किसने बनाया था दोस्तों? सबीर भाटिया ने। किसके दोस्तों? सबीर भाटिया ने। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, वर्तमान में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर कौन है? तो इसका दोस्तों हो जाएगा आपका मोहम्मद पात्रा जो वर्तमान डिप्टी गवर्नर है आपके। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? तो दोस्तों आपका ये जो निकलती है महाराष्ट्र से। कहाँ से? महाराष्ट्र से गोदावरी नदी निकलती है। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, भारत के पूर्वी तट पर कौन सी मृदा पाई जाती है? दोस्तों जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है आपके पूर्वी तट पर। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, दाद किससे होता है? दाद जिसको बोलते हैं खुजली, जिसको बोलते हैं ना इचिंग प्रॉब्लम आता है, तो वो फंगस के संक्रमण के कारण होता है आपका दाद। ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, पूना पैक्ट समझौता किसके लिए हुआ? तो दोस्तों आपका पूना पैक्ट समझौता जो है डिप्रेस्ड क्लास के लोगों के लिए हुआ। ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, किस देश के वाइस प्रेसिडेंट का डिटेंशन सेंटर भेजा गया? किसको भेजा गया? जिस देश के वाइस प्रेसिडेंट को डिटेंशन सेंटर भेजा गया तो मालदीव के। किसको दोस्तों? मालदीव सही हो जाता आपका। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, राबिया दुरानी किसका नाम था? तो राबिया दुरानी जो नाम था आपका दोस्तों दिलराज बानो बेगम का नाम था। क्या? राबिया दुरानी। याद कर लीजिए दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, मेची किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों आपका मेची जो है महानंदा की सहायक नदी। किसकी दोस्तों? महानंदा की सहायक नदी है। ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों आपका,
पीरियडिक टेबल में ऊपर से नीचे जाने पर क्या समान रहता है, यानी कि क्या नॉर्मल रहता है दोस्तों, तो उसकी वैलेंसी में कोई उतार चढ़ाव नहीं होता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलते दोस्तों अगला प्रश्न पे। दोस्तों फिर कहना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले दोस्तों। इतने सारे क्वेश्चन दोस्तों जितनी थी सारे इसमें शेयर कर दिए दोस्तों, आपके हो चुके तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए चैनल को।